सुन मेरे शहजादे, तू है मेरा शहजादा, बाहों में लेके तुझे मैं करती। सो हेलो दोस्तों, इस वीडियो को आप क्लिक कर लिए हो ना, प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि दोस्तों आप तरह तरह की रिंगटोन ढूंढते रहते हो। दोस्तों आप रिंगटोन का बहुत ज़्यादा शौकीन होते हो। दोस्तों इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि दोस्तों ऐसी रिंगटोन के बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों आप इस रिंगटोन को एक बार अपने फ़ोन में सेट कर लेते हो ना दोस्तों, आप चाहे जहाँ भी रहोगे दोस्तों, आपके मोबाइल में फ़ोन आएगा तो दोस्तों सामने वाले लोग भी जो है ना दोस्तों आप ही के तरफ देखेगा कि भाई क्या कमाल का रिंगटोन है। तो बुझेगा भाई, या कौन सी एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हो हमें भी बताओ। चलो गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। गाइस आपको क्या करना, सिंपली यहाँ पे आप जिस वीडियो को देख रहे हो ना गाइस, उसी वीडियो का यहाँ पे टाइटल होगा। सिंपली इसको टाइटल में आपको क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो ब्लू कलर में ऐप लिंक दिया हुआ है। सिंपली आपको यहाँ पे क्या करना, इसको डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद ये अब दिखाते हैं इसका एप्लीकेशन का इस्तेमाल करके। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो इतना बेहतरीन रिंगटोन है कि गाइस की आप सोच भी नहीं सकते। यहाँ पे देख सकते हो, इसको स्टार्ट किया, एप्लीकेशन को स्टार्ट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे स्टार्ट कर लिए हैं गाइस। यहाँ पे देख सकते हो सिंपली आपको क्या करना है, इस वाले आइकन आएगा नो थैंक तक क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो इतना बेहतरीन रिंगटोन है गाइस कि एक बार जरूर एप्लीकेशन को डाउनलोड करके यूज करो गाइस, क्योंकि इतना बेहतरीन रिंगटोन गाइस हम अपने फ़ोन में खुद इस्तेमाल करते हैं गाइस। जब मैं आपको बताता हूँ इसी रिंगटोन को इस्तेमाल करते हैं गाइस। यहाँ पे देख सकते हो इतना बेहतरीन रिंगटोन है गाइस, जरूर प्लीज़ एक बार इसको इस्तेमाल करो गाइस। एक रिंगटोन में जो है ना गाइस आपको चला के और सेट करना भी सिखाऊंगा, सेट कैसे होगा। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो मैं इस रिंगटोन को मैं चलाने वाला हूँ जो गाइस यहाँ पे देख सकते हो इतना बेहतरीन रिंगटोन है गाइस कि आप सोच भी नहीं सकते गाइस। चलो मैं एक वीडियो रिंगटोन को चलाता हूँ। सुन मेरे शहजादे, तू है मेरा शहजादा, बाहों में लेके तुझे मैं करती हूँ वादा, ऐ जाने तमन्ना मेरी। तो गाइस आप यहाँ पे देखे होंगे गाइस कितना बेहतरीन रिंगटोन है गाइस। ज़रूर एक बार इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप रिंगटोन को सेट करो अपने फ़ोन में गाइस। सिंपली क्या करना है आपको, रिंगटोन को सेट करने के लिए गाइस यहाँ पे देख सकते हो यहाँ 3 डॉट है गाइस। यहाँ पे सिंपली आपको क्या करना है, इसमें क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो आप अपने फ़ोन में इस वाले आइकन में क्लिक करोगे तो आपको रिंगटोन आपका फ़ोन में सेट हो जाएगा। अब या फिर आप नोटिफिकेशन में इसमें करोगे तो गाइस आपका नोटिफिकेशन सेट हो जाएगा, या फिर गाइस आप इसमें करोगे तो आपका अलार्म स्टार्ट हो जाएगा। तो गाइस इसमें शेयर जरूर करना। इस वीडियो पसंद आ पड़ा तो गाइस वीडियो को लाइक कर दो और गाइस वीडियो को शेयर कर दो दोस्तों में। दोस्तों वीडियो पसंद आ पड़ा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। लेटेस्ट टेक्नोलॉजिक वीडियो देखने के लिए ये बेल आइकन को दबा के ऑल में प्रेस कीजिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखना।